प्रतीक सहजपाल। ये बाय प्रोफेशन एक लॉयर हैं और बाय पैशन एक एक्टर। प्रतीक सहजपाल ने अपनी शुरुआत रियलिटी शो लव स्कूल से की थी और आज ये बहुत ही बड़े मुकाम पे पहुंच चुके हैं। हम बात करेंगे इनके कुछ कार कलेक्शन के बारे में जो बहुत ही एक्सपेंसिव और लग्जरियस हैं। नाउ लेट्स टॉक अबाउट हिज कार कलेक्शन। नंबर 1, BMW 320D। BMW 320D has a cost of around rupees 49 lakh Indian rupees. It comes with 2-liter 4-cylinder diesel engine and has a top speed of 233 km per hour. Now the second car owned by Pratik Sehajpal is Mahindra SUV. Mahindra XUV has a cost of around 15.4 lakh in Indian market. It has a 2-liter 4-cylinder turbocharged petrol engine and can go up to top speed of 185 km per hour. थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो लाइक ज़रूर करें।